हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल। जो आज का प्रोडक्ट लेके आए हैं बहुत ज़्यादा कॉमन प्रोडक्ट है। मोस्टली सर्दी जुकाम में हम इसका यूज़ करते हैं। हमदर्द का जोशीना आपके सामने लेके आए। एज ए काढ़े के रूप में इसको मोस्टली लोग लिया जाता है। इसको देख सकते हैं जो हर्बल कफ एंड कोल्ड रेमेडी के तौर पे यूज़ किया जाता है। और जो फाइट फर्स्ट साइन ऑफ कफ एंड कोल्ड, जो स्टार्टिंग शुरू होती है हमारी कफ एंड कोल्ड से, उसको बचाव में बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। एज ए काढ़े के तौर पर ले सकते हैं। बहुत ज़्यादा एक कफ सिरप के तौर पर भी बहुत ज़्यादा बिकता है ये। नॉन डोजरी फार्मूला है, नो अल्कोहल है। जो बात करें इची थ्रोट, अगर गले में होता है, कॉफिंग होती है, खांसी होती है, स्नीजी का जुकाम है, उसमें हम इसका यूज़ कर सकते हैं। दूसरी साइड इसमें देख सकते हैं इसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट शामिल किए गए हैं। सबसे पहले तो हमदर्द का आपको देख सकते हैं, यहाँ पर आपको ब्रांडिंग मिल रही है, जोशीना है, सर्दी खांसी और हर्बल का इलाज है। उधर देख सकते हैं इंग्लिश में था, इधर हिंदी में दिया गया है। अब जो पढ़ते हैं इसमें, जोशीना खांसी और सर्दी के लिए वर्षों पुराना भरोसेमंद यूनानी उपाय है। सर्दी लक्षण दिखाई देते ही जोशीना का सेवन करें। इसका सेवन जो होता है, इसका हर्बल फार्मूला आपको गले की खराश, नज़ले तथा खांसी से बचाता है। इसके अलावा जो है अब जो हर मौसम में भी इसको जैसे परेशानी होती है, सीजनल जो हमारी डिजीज़ होती हैं, सर्दी खांसी जुकाम, उसमें भी बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। अब बात करें इंग्रेडिएंट्स के बाद में, मुलेठी है। जो मुलेठी जो होती है, जो हेल्प रिड्यूस थ्रोट इरिटेशन, जो हमारी थ्रोट इरिटेशन होती है, गले में जो खिचकी होती है, उससे भी उसकी परेशानी को दूर करने में मदद करती है। एक्ट एज ए रेमुलसेंट एंड एक्सपेक्ट्रोंट के तौर पे इसको ये आता है। यूनाब इसके अंदर मिल जाता है, हेल्प इन रिलीविंग कफ एंड ईज इन रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट। उनाब एक जड़ी बूटी होती है जो यूनानी तौर पे यूज़ की जाती है, जिसका यूज़ जो है वो अब रिस्पायरेटरी होती है, उसमें जो सांस लेते हैं, उसके अलावा आपकी खांसी में भी रिलीफ प्रोवाइड करती है। अमलतास होता है, अमलतास आप कह सकते हैं बहुत ज़्यादा कॉमन प्रोडक्ट है। मोस्टली जो पुराने लोग होते हैं उनको पता है अमलतास की जड़ का और उसकी बेल का यूज़ किया जाता था। उसकी छाल का भी हम प्रयोग करते हैं दवाई के तौर पे, जो प्रोवाइड करती है हेल्प रिलीफ कफ, खांसी से आपको फायदा, यूजफुल है रिलीफिंग सिम्टम्स ऑफ चेस्ट कंजेक्शन, जो छाती में मलगम जमा हो जाता है उससे परेशानी को दूर करने के लिए अमलतास का भी प्रयोग किया जाता था, वो भी इसके अंदर शामिल किया गया। तुलसी की बात है, तुलसी हम जानते हैं एक हर्बल मेडिसिन है, बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है। सर्दी जुकाम के अलावा बहुत सारी बीमारियों को दूर करने में फायदा करती है। हेल्प इन प्रिवेंट ऑनसेट ऑफ द कफ एंड कोल्ड ड्यूरिंग सीजन चेंज। जब सीजन चेंज होता है उसमें परेशानी कफ एंड कोल्ड की हो जाती है, फीवर की भी हो जाती है, उससे भी परेशानी को दूर करता है। वो तो मान के चले, मैं आपको इसमें डिटेल में बताऊंगा इसका बेनिफिट क्या क्या होता है। तो इस साइड भी आप देख सकते हैं, जो दूसरी साइड में प्रोवाइड की गई है, इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स के सामने बहुत सारी चीज़ें शामिल की गई हैं। और शेक वेल बिफोर यूज, कीप इन ए कूल एंड ड्राई प्लेस, ठंडी जगह पर रखना है। डोजेस की बात करें, डोज की बात करते हैं। डोज क्या करा, मिक्स 10 ml ऑफ जोशीना इन 100 ml ऑफ वार्म वाटर एंड शेक बिफोर ब्रेकफास्ट, टेक बिफोर ब्रेकफास्ट एंड एट बेड टाइम। मतलब कि नाश्ते में के बाद और खाना खाने के बाद भी आप इसको ले सकते हैं, बेड टाइम जाने से पहले। फॉर चिल्ड्रन हाफ और लेस ऑफ द अबव डोज में बी गिवन अकॉर्डिंग टू द एज, इस कैन बी डिक्ट। एक प्रॉपर्टी ऑफ द यूनानी मेडिसिन के तौर पे जाते हैं। 200 ml का आपको इसमें मिल जाता है। एमआरपी की बात करें, इसमें 120 रुपये की एमआरपी आपको मिल जाती है। शेल्फ लाइफ की बात करें, आपको कम से कम 3 साल की शेल्फ लाइफ इसमें मिल जाती है। कस्टमर केयर नंबर भी मिल जाता है। हमदर्द लेबोरेटरी का भी इसमें मानेसर गुड़गांव का एड्रेस दिया गया है, कस्टमर केयर दिया गया है। कोई परेशानी के अलावा इसमें बात कर सकते हैं। जो कुल मिला के बात करें, जोशीना की एज ए न्यू पैक दिया गया है। अब इसको ओपन करते हैं तो देखते हैं, इसमें आपको एक प्लास्टिक की बोतल मिलती है। प्लास्टिक की बोतल वही डिटेल दी गई है जो मोस्टली हम यूज़ करते हैं, जो मोस्टली जो उस पर कागज़ पे दी गई वही डिटेल इसके अंदर मेंशन की गई है। बहुत सी बोतल पैकेट में आता है, पहले शीशे की बोतल में आया करता था, अब इन्होंने प्लास्टिक की बोतल में देना शुरू कर दिया, जो ज़्यादा हैंडी है। इजीली आप इसको कैरी कर सकते हैं और इजीली रख सकते हैं घर में। अब मैं कुछ बातें बताना चाहूँगा जो जोशीना का बेनिफिट, जो मोस्टली जो बेनिफिट होता है। जोशीना जो एक प्रोडक्ट है, यूनानी मेडिसिन है। इसके अलावा जो जोशीना का मेन यूज़ होता है, जो आपकी रिलीफ होता है, जो खांसी नज़ला जुकाम होता है, उसको जड़ से खत्म करने में इसका यूज़ किया जाता है। अब बात में आगे आपको बताना चाहूँगा कि खांसी जुकाम और नज़ला क्यों होता है। मैं बार बार, एक तो इम्यूनिटी जो हमारी कमज़ोर होती है, उसके अलावा जो सीज़न चेंज होता है, इसके अलावा मौसम चेंज होता है, सर्दी खांसी, सर्दी बारिश, और जो ठंड का मौसम होता है, गर्मी का मौसम होता है, तो हमारे शरीर जो होता है बहुत जल्दी कुछ समय लगता है उसको एडजस्ट करने में। तो इन एडजस्टमेंट के बीच में शरीर जो होता है बहुत सारी परेशानियों से जूझता है। इसके सबसे बड़ी बात होती है कफ जो जमा हो जाता है। जैसे हम सर्दियों के बाद गर्मी का टाइम आता है तो कफ जो होता है वो जमना शुरू करता है। गर्मियों के बाद सर्दी का मौसम आता है, कफ जमना शुरू करता है। सर्दियों में गर्मी का मौसम, कफ जो होता है वो शरीर से निकलना शुरू करता है, पिघलता है। और जब शरीर से निकलता है तो उसका जो तरीका है वो सर्दी खांसी जुकाम के तौर पे आता है। हम उसको बीमारी समझते हैं, पर हमारी शरीर प्यूरिफाई करता है। जब जुकाम होने के बाद हम एलोपैथी दवाइयों का सेवन करते हैं तो एलोपैथी दवाई क्या करती है, शरीर में बहुत सारी जो हमारी परेशानी होती हैं उनको शरीर में जब्त कर देती हैं, उसको रोक देती हैं। जैसे आप दवाई लेते हैं
जुकाम की दवाई लेते हैं वो तुरंत शरीर में आपको रोक देती है जुकाम को, परंतु शरीर में कफ जमा रहता है, छाती में जमा रहता है, हमारे जो कपाल होते हैं उसके अग्रभाग पे जमा रहता है, जिसकी वजह से हमें साइनस की प्रॉब्लम होती है, सरदर्द की परेशानी होती है, आंखें कमजोर होती हैं, दांतों में दर्द होता है, जबड़ों में दर्द होता है, गले में दर्द होता है। उसके अलावा आपको सर्दी खांसी जुकाम दोबारा बहुत जल्दी होने की उम्मीद रहती है, मतलब आप ठीक होने के बाद भी तुरंत बीमार हो सकते हैं। तो उससे बचने का तरीका ये है कि अगर किसी आयुर्वेदिक दवाई, यूनानी मेडिसिन जो पुराने हमारे तौर तरीके उसका यूज़ किया जाए तो बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। इसके अलावा जब हम इसको दवाई को लेते हैं तो ये जो छाती में जमा जो कफ होता है उसको जड़ से ख़त्म करता है, ऐसे नेचुरल तरीके से शरीर से बाहर निकालता है। और जो हमारी खांसी परेशानी होती है, खांसी जुकाम सरदर्द और बुखार की परेशानी को जड़ से खत्म करता है, हमारे शरीर को प्यूरिफाई करता है। इसके अलावा जो हमारे जो कफ जमा होता है बहुत सारी परेशानियों के साथ साथ समय के साथ साथ वो और ज़्यादा मात्रा गंभीर होती चली जाती है, उसकी जो सीरियसनेस होती है वो ज़्यादा बढ़ती जाती है और आने वाले समय में बहुत सारी परेशानियों से हमें जूझना पड़ता है। इसके अलावा इसके जो यूज़ करने से आप बहुत ज़्यादा जल्दी बहुत ज़्यादा रिलीफ प्रोवाइड करता है शरीर से, आपकी कफ की मात्रा को दूर करता है, बहुत जल्दी शरीर से बाहर निकालता है, जिससे आप जल्दी जल्दी बीमार नहीं होते, आपकी इम्यूनिटी भी बूस्ट होती है। इसके अलावा बहुत सारा जो परेशानियों से आप इसमें बच सकते हैं कि जो कफ होता है बहुत सारी परेशानी, कफ साइनसाइटिस की प्रॉब्लम प्रोवाइड करता है, आपके कपाल पे जमा होने के वजह से वो आपको सरदर्द भी होता है, जिसकी वजह से नाक भी जाम रहती है। अब तो सुबह उठते हैं तो आपको परेशानी रहती है अपने ब्रीथ करने में, रात को सोने में भी, तो रेस्पिरेटरी होती है उसमें भी आपको प्रॉब्लम होती है, उससे निजात पाने के लिए इसका यूज़ किया जा सकता है। और आयुर्वेद के तौर पे बहुत ज़्यादा इसको इफेक्टिव माना जाता है, क्योंकि जो कॉम्बिनेशन प्रोवाइड किया गया है, बहुत ज़्यादा नेचुरल प्रोडक्ट का यूज़ किया गया है जो शरीर में बहुत सारी जो परेशानियाँ दूर करने के लिए, और हमारे देश में पुराने तौर पर पुराने लोग होते हैं उनको वो यूज़ करते आ रहे हैं, तो उसका एक कॉम्बिनेशन प्रोवाइड किया गया है। तो इसके अलावा इंग्रेडिएंट्स की बात करें तो बहुत सारी चीज़ें मिक्स की गई हैं, जो इसमें आप देख सकते हैं 2 टेबल स्पून करते हैं, इसमें बहुत सारी चीज़ों के अलावा नेचुरल चीज़ों का यूज़ किया गया है, तुलसी का यूज़ किया गया है, और इसके अलावा मुलेठी वगैरह का भी यूज़ किया गया है, जो शरीर में बहुत ज़्यादा बेनिफिट प्रोवाइड करती हैं खांसी सर्दी जुकाम से। और जो सबसे बड़ी बात जो क्लेम करता है वो कहता है जो इसमें आपके जो सीजनल होती हैं, मोस्टली हर सीजन में कोई ना बच्चे बड़े बूढ़े सब परेशान होते हैं, उनकी अगर आपको पहला साइन दिखाई देता है तो उसका आप सेवन शुरू करते हैं तो आपको बहुत जल्दी रिलीफ मिलता है, आपका शरीर प्यूरिफाई होता है, और इस कफ की परेशानी से और सर्दी जुकाम खांसी से आप लंबे समय तक बच सकते हैं इसका, और आपको इसको लेने के बाद बहुत जल्दी रिलीफ प्रोवाइड करता है और बहुत अच्छा फील होता है। तो उम्मीद करते हैं आपको आज का वीडियो अच्छा लगेगा, आने वाले समय में आपके लिए ऐसे और वीडियो लाते रहेंगे, और वीडियो देखने का बहुत बहुत धन्यवाद। और प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।